हमारा ठोकरों से कुछ पुराना खास नाता है। हमारा ठोकरों से कुछ पुराना खास नाता है जिसने इश्क ही देखा न वो रब का दुलारा है। जिसने इश्क ही देखा न वो रब का दुलारा है। अब हाले दिल तो ना पूछो, बताते डर सा लगता है। इस खाली घर को ना लूटो, ये बुज़दिल सर पटकता है। वो घर छूटा है जब से कम बखत कोई आसराना है। ये कागज कांपता जब होते दिल के घाव ताज़ा है। के लफ्ज़ कुछ ऐसे हैं, गवाया इस कदर के, गौर फरमाइएगा।